Hi guys, how are you? So today I'm making a vlog. मैं और मेरा फ्रेंड हम लोग सॉल्टी आइलैंड जा रहे हैं. सॉल्टी आइलैंड में हम लोग पफिन बर्ड्स देखने जा रहे हैं. सो पफिन बर्ड्स आई विल शो यू व्हेन आई रीच देयर. दे आर अ वेरी ब्यूटीफुल क्रिएचर एंड वो आइलैंड में सॉल्टी आइलैंड विच इज़ नियर वेक्सफोर्ड. सो ये अप्रैल टू अगस्त यहाँ पे रहते हैं एंड उसके बाद ये चले जाते हैं कहीं और ये यहाँ पे सिर्फ मीटिंग करने आते हैं. सो जब उनका एग जो बड़ा हो जाता है, उनका एग हैच होके उनका बेबी जब बड़ा हो जाता है तब ये दे फ्लाई बैक टू सम अदर रीजन एंड दे आर वेरी ब्यूटीफुल क्रिएचर. एंड सो अभी मैं और मेरे फ्रेंड वी विल बी लीविंग सून. सो ही इज़ ऑन हिज वे, ही इज़ ड्राइविंग. एंड उसके बाद हम वेक्सफोर्ड जाएंगे. वेक्सफोर्ड से जाके हम फेरी लेंगे सॉल्टी आइलैंड के लिए. तो वो फेरी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी एंड I'll see you guys there. Okay guys, I've reached here. I'm waiting for my friend and I quickly wanted to show you the typical Irish weather, how it looks like. So this is the weather guys today. और आज स्पेन से भी ज़्यादा गर्मी होने वाली थी. ऐसा न्यूज़ में दिखाया था कि 27 डिग्रीज जाएगा, बट आप क्लियरली देख सकते हैं सामने बादल हैं और इतनी भी गर्मी नहीं है. I mean गर्मी है बट जितना न्यूज़ में दिखाते हैं हमेशा वो सच नहीं होता. तो कैन चेंज एनी टाइम हेयर. अभी धूप है तो नेक्स्ट मोमेंट बारिश हो सकती है या फिर बहुत तेज़ हवा चल सकती है. सो जस्ट बी प्रिपेयर्ड एंड इवन इफ यू नॉट प्रिपेयर्ड यू विल गेट यूज्ड टू इट. So yeah, that's the typical Irish weather. हम पहुंच गए हैं सॉल्टी आइलैंड. आइलैंड नहीं पहुँचे, सॉरी, वेक्सफोर्ड पहुँचे हैं. एंड आई थिंक दैट इज़ द आइलैंड ओवर देयर. इज दैट द आइलैंड? एंड सच इज रेडी विद हिज गमबूट. आई डोंट थिंक दे आर रिक्वायर्ड बट ओके. बट मैंने नॉर्मल हाइकिंग शूज़ पहने हैं एंड आई हैव गॉट एन एक्स्ट्रा पेयर विद मी. सो तो ये हम पहुंच गए हैं और ये एक प्राइवेटली ओन्ड आइलैंड है किसी प्रिंस का. एंड इट लिटरली फील्स लाइक कि किसी मूवी में आ गए, लाइक वेलकम टू द जंगल. सो गाइस, बहुत सारी चीज़ें देखी हैं आइलैंड में बट इतना ब्यूटीफुल, इतना आइसोलेटेड आइलैंड नहीं देखा. एंड इट्स सो ब्यूटीफुल. वो देखिए सामने विंड मिल्स एंड दिस अ प्राइवेटली ओन्ड बोट एज वेल. एंड मतलब इट्स लाइक कुछ नहीं है इस आइलैंड पे. खाने पीने का, टॉयलेट, कुछ नहीं, दिस नथिंग. एंड बस यहाँ पे आओ अपना पिकनिक का सामान लेके एंड व्हाटएवर यू वांट. मे बी कुछ लोग फिशिंग भी करते हैं शोर पे बैठ के एंड देन वॉच द डिफरेंट स्पीसीज ऑफ बर्ड्स. एंड yeah, we're going to look for puffins. एंड अभी थोड़ा आगे और चलना है एंड
उसके बाद जाके देखते हैं कितनी दूर के बाद जाके वो बर्ड्स दिखते हैं। हाय गाइस, सो हम आइलैंड के टॉप पे पहुंच गए हैं एंड लिटरली इट्स सो ब्यूटीफुल, बट अभी तक पफिन्स नहीं दिखे हैं, तो आई थिंक वी माइट हैव टू गो ओवर देयर समवेयर टू फाइंड देम, बट या इट्स रियली प्रिटी एंड as you can see there are people around clicking pictures and just having a nice time. It's so peaceful, and my friend, he is somewhere down there. Yeah, he's gone all the way down. Yeah, I'm just gonna go there as well.